हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। वेलकम टू इजी न्यूज़ के चैनल। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कफ और ड्राई कफ सिरप के बारे में, जो अक्सर हम परेशान हो जाते हैं जब हमें खांसी उठती है। खास करके सर्दियों के मौसम में ये आम हो जाता है, क्योंकि हम अपना ख्याल सही तरीके से नहीं रख पाते। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे वर्ल्ड क्लास होम्योपैथिक एसबीएल स्टोबेल कफ सिरप के बारे में, जो हमको दिलाएगा छुटकारा कफ, ड्राई कफ, वेट कफ। इसका कोई नुकसान नहीं है, जो अक्सर एलोपैथिक मेडिसिन में मिलता है। इसके डोजेज के बारे में हम बात करें तो एडल्ट डोजेज दोस्तों 10 ml दिन में 3 से 5 बार इस्तेमाल करना है। एज इट इज़ बच्चों के लिए 5 ml 3 to 5 टाइम्स पर डे इसका इस्तेमाल करना है दोस्तों। और दोस्तों, मैं बताना चाहता हूँ कि इसे कंटिन्यू 7 से 10 डेज तक इस्तेमाल करें, और जैसे जैसे आपको आराम मिलता है इसे यूज करना बंद कर दें। यदि और जानकारी चाहिए दोस्तों तो कंसल्ट करें नियरेस्ट होम्योपैथिक डॉक्टर से। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मुझे इजाज़त दीजिए। हम मिलते हैं नई इन्फॉर्मेशन के साथ नेक्स्ट वीडियो में। शुक्रिया दोस्तों।